अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। ये देखें दोस्तों, सुबह सुबह का टाइम है और अभी सूरज नहीं निकला दोस्तों। वो देखें, सूरज की किरणें हैं, सूरज नहीं निकला अभी। मैंने अपने मुर्गियों को खोल दिया दोस्तों और बच्चों को खुद भी खोल देते हैं अभी। आ जाओ भाई, आ जाओ, तुम भी आ जाओ। देखिए दोस्तों, डायमंड डव का बेबी दोस्तों, ये अकेला रहता है। अभी इसका पेयर लेना है हमने। वो देखें दोस्तों, रैबिट दिखाता हूँ दोस्तों। रैबिट का जो घर इन्होंने बनाया है ना, रैबिट ने अपना घर, ये देखें रूम में होते हैं। सुबह से दोस्तों मुर्गा अजाने दे रहा था। मैंने सोचा इसको फिर खोल लेते हैं। देखे मारने पड़ गई अब बच्चों को। दोस्तों, अगर मेरी वीडियोस आपको अच्छी लगती हो, लाइक और सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा अहमद मिनी पेट ज़ू को। अलबत्ता दोस्तों, अभी पेट्स थोड़े हैं, लेकिन इंशाल्लाह सर्दियों को मैं और ले आऊँगा। दोस्तों, आज फार्म हाउस पर भी जाना है। आज संडे का दिन है और वहाँ पर भी मैं आपको दिखाऊंगा जाना।